نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون صدق الله مولانا العظيم قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبي مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم اللہ رب العزت خالق کائنات کی حمد و ثنا پیارے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں عاجزانہ ہدیہ درود و سلام کے بعد تمام احباب سامعین کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ تعالی اللہ رب العزت کے فضل اور احسان سے جمعہ مبارک کی ان بابرکت ساعتوں میں ہم سب شریک ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت اس دن کی عظمت اور اس دن کی شان کا صدقہ ہم سب کو اس دن کی برکات سے مالا مال فرمائے اور عالم اسلام امت مسلمہ اور انسانیت پر اپنے خصوصی لطف و کرم کا نزول فرمائے۔ میں نے آپ کے سامنے آج کی اس نشست میں گفتگو کے لیے سورہ الانفال کی آیت مبارکہ نمبر 34 کا آخری حصہ تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کی ہے۔ بنیادی طور پر آج کی گفتگو جو ہے وہ میں تقویٰ کے حوالے سے چند ایک کلمات آپ کے سامنے پیش کرنا چاہ رہا ہوں کہ تقویٰ کی عظمت کیا ہے، اس کی فضیلت کیا ہے، اور یہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں کتنا محبوب اور مقبول عمل ہے اگر انسان کو تقویٰ کا نور نصیب ہو جائے۔ چونکہ آپ جانتے ہیں کہ یہ ماہ ربیع الثانی شریف ہے اور حضور سیدنا غوث الاعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑی گرمی شریف کی نسبت کا یہ مہینہ ہے، تو اگلے جمعے کو انشاءاللہ میں حضور سیدنا غوث الاعظم دستگیر رضی اللہ عنہ کی ذات مبارکہ کے حوالے سے چند کلمات آپ کی سماعتوں کی نظر کروں گا، مگر اس سے پہلے آج کی گفتگو تقویٰ کے حوالے سے اس لیے چند کلمات پیش کرنا چاہتا ہوں کہ دو چیزیں ہیں جن کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ایک چیز تو یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے ان لوگوں کو اتنا بڑا ٹائٹل قرآن مجید کے اندر دیا ہے کہ اگر انسان ہر بات کو چھوڑ دے اور اس ایک ٹائٹل کو ہی دیکھ لے جو اللہ رب العزت نے ان بندوں کو جو خطاب دیا ہے، جو عہدہ دیا ہے اور جس سے ان کو مخاطب فرمایا ہے، تو ان کی عظمت کے لیے وہ ایک جملہ ہی کافی ہے اور وہ ہے اولیاء اللہ۔ قرآن مجید نے کہا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون۔ اولیاء اللہ مطلب اللہ کے دوست۔ اب ایک لمحے کے لیے اگر رک کر ہم سوچیں کہ جس بندے کو، جس ہستی کو، جس ذات کو اللہ اپنا دوست فرماتا ہے، اس کی عظمت کا عالم کیا ہوگا، وہ کتنا محبوب ہوگا، اللہ کا کتنا پیارا ہوگا۔ یہ تو ایک عام ولی کی بات ہے، اور جب حضور سیدنا غوث الاعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات کی جاتی ہے تو وہ تو شہنشاہ ولایت ہیں، اولیاء کے سردار ہیں، ان کی عظمت و شان کا عالم کیا ہوگا، اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ان کی محبوبیت کا عالم کیا ہوگا۔ تو اس بات کو سمجھنے کے لیے یہ جو میں نے تقویٰ کا مضمون آپ کے سامنے چنا ہے، تو یہ بات ذہن نشین کر لیں کہ اللہ رب العزت کا دوست اور ولی بنانے والی جو چیز ہے، جو راز ہے، وہ یہی تقویٰ ہے۔ جو جتنا متقی ہو جاتا ہے، جس کی زندگی تقویٰ سے جتنی روشن اور منور ہو جاتی ہے، جو تقویٰ کا نور اپنے من کے اندر، دل کے اندر جتنا روشن کر لیتا ہے، اتنا ہی وہ اللہ کا محبوب بن جاتا ہے۔ تو اس سے ایک زاویہ یہ ہے سمجھنے والا کہ ہم ان کی عظمت کو سمجھیں بھی اور اس تقویٰ کو اپنانے کی کوشش بھی کریں، ایک اینگل یہ ہے۔
और दूसरी चीज ये है कि जिन लोगों को अल्लाह के औलिया और महबूब बंदू की मकाम की समझ नहीं आती, ये जो उनका इनकार करते हैं उनकी अजमत का, उनकी शान का, वो भी समझें ये बात कि ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में महबूब बनाने के लिए उनकी सारी जिंदगी की कुर्बानी इसके पीछे होती है, सारी जिंदगी की तकवा रियाजत और मेहनत होती है, जिंदगी भर के शबर रोज अल्लाह रब्बुल इज्जत की शरीयत की ताबेदारी ऐसी होती है कि वो अल्लाह रब्बुल इज्जत की अहकामात को, उसके दीन को, उसकी शरीयत को ऐसा अपनाते हैं कि अल्लाह के अहकामात मानने के अजर की सूरत में रब्बे कायनात उन्हें अपना महबूब बना देता। जैसे बुखारी मुस्लिम की मारूफ हदीस है जिसमें फरमाया गया कि बंदा नवाफिल की कसरत के साथ मेरी बारगाह में वो कुर्ब पा लेता है कि मैं उसकी आंखें बन जाता हूं जिससे वो देखता है, मैं उसके हाथ बन जाता हूं जिससे वो पकड़ता है, मैं उसके पांव बन जाता हूं जिससे वो चलता है, हत्ता के फरमाया मैं उसका दिल बन जाता हूं जिससे वो इरादा करता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत फिर ऐसा दोस्त बनाता है उस बंदे को। तो ये इस मकाम तक ले जाने वाली जो चीज है वो तकवा है। मैं इस तकवा की बात करना चाहता हूं ताकि हम भी इस रास्ते पर चलने वाले बन जाएं और अल्लाह हमें इस रास्ते पर चलना नसीब फरमा दे। देखिए कुरान मजीद ने एक बात जो मैंने आपको कही, ये सूरह अनफाल की आयत मुबारक नंबर 34 का आखिरी हिस्सा है, फरमाया इन औलियाउहु इल्लल मुत्तकून। अगर तुम समझना चाहते हो कि मेरे दोस्त कौन है, मेरे औलिया कौन है, मैं किन्हें अपना दोस्त फरमाता हूं, कौन मेरी दोस्ती के मकाम तक पहुंच जाते हैं, कौन मेरे मुकर्रब हो जाते हैं, कौन मेरी बारगाह के महबूब हो जाते हैं, तो फरमाया इन औलियाउहु इल्लल मुत्तकून, उसके औलिया और दोस्त सिर्फ मुत्तकी और परहेजगार लोग हैं। यानी तकवा ही ऐसी चीज है जो बंदे को अल्लाह की दोस्ती का शर्फ अदा करता है। सिर्फ औलिया बनने के लायक चीज जो इंसान को उस मनसब पर बिठाती है वो अल्लाह का तकवा है। और फिर फरमाया वलाकिन अक्सरहुम ला यालमून, और ये ऐसा राज है कि इसे बहुत सारे लोग नहीं समझ पा रहे, बहुत सारे लोग नहीं जान रहे। कौन नहीं जान रहा? जो इस राह पर नहीं चल रहा वो भी नहीं जान रहा कि अल्लाह का महबूब कैसे बनूंगा, और जो अल्लाह के महबूबों के मकाम को नहीं समझ रहा वो भी नहीं जान रहा कि इसकी कितनी मेहनत है जिसके बदले में अल्लाह ने इसको अपना वली बनाया, इसकी कितनी रियाजत है जिसकी वजह से अल्लाह का महबूब बन गया है। और दूसरी आयत करीमा ये सूरह आले इमरान की आयत मुबारक नंबर 102 है, 102 इसका पूरी आयत करीमा है, फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह हक़्क़ा तुक़ातिही, मैं ऐ ईमान वालों अल्लाह से डरो और तकवा अख्तियार करो जैसे उस तकवा को इख्तियार करने का हक है, इसे मामूली ना समझो। और फिर फरमाया वला तमुतुन्ना इल्ला वअंतुम मुस्लिमून, और तुम्हारी मौत इस हाल में आए कि तुम हकीकत में मुसलमान होकर मरना, ईमान से खाली मत जाना। यानी जिंदगी सारी तकवा के रास्ते पर चलते रहो और उसी तकवा के रास्ते पर चलते चलते तुम्हारी मौत आ जाए। क्यों? कि जिस हकीकी मंजिल की तरफ जा रहे हो उसकी कामयाबी का रास्ता ही यही है। अब आयात तो बहुत ज्यादा है मगर मैंने बुनियादी तौर पर ये दो आयात आपके सामने रखी है। हदीस पाक में हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला रिवायत करते हैं, मुस्नद इमाम अहमद बिन हंबल इस हदीस को रिवायत फरमाया। आकर तवील हदीस है, उसका इब्तदाई हिस्सा लेता हूँ। आकर सलाम ने फरमाया ये जो कुरान मजीद की आयत करीमा है कि तकवा इख्तियार करो, डरो जैसे तकवा इख्तियार करने का हक है, इस पर इसकी तशरी में आकर सलाम ने फरमाया अलैक बितक्वल्लाह, लाजिम है तुम सब पर, जरूरी है कि तुम उसका तकवा इख्तियार करो। अल्लाह के तकवा के सिवा तुम्हारे लिए कोई रास्ता नहीं है। और फिर क्या फरमाया फइन्नहु जिमाउ कुल्ली खैर, और अगर तुम जानना चाहते हो हर खैर हर भलाई हर कामयाबी को जमा करने वाली चीज ये तकवा, जो कामयाबी तुम्हें चाहिए, जो भलाई तुम्हें चाहिए, जो खैर तुम्हें चाहिए वो तुम्हें तकवा से नसीब हो। सलाम ने फरमाया इसके सिवा कोई और रास्ता नहीं है। और ये अगली हदीस पाक जो मैं आपके सामने रख रहा हूं, अगर हम इस तकवा की अजमत को समझना चाहें और अल्लाह के महबूब बंदों के मकाम को जानना चाहें तो ये अल्फाज इंसान के दिल में जगह बना लेने वाले हैं। हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला रिवायत करते हैं, आखिर सलाम से सवाल किया गया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताइए आले मोहम्मद कौन लोग हैं, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजूर की आले मुबारक आले मोहम्मद कौन है, आकर सलाम से पूछा गया, किसी और वली या किसी और आलिम दीन से नहीं।
तो देखिए आप अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, पूछा गया आले मोहम्मद कौन है, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कुल तकीकिन। इतना बड़ा ओहदा आप अलैहिस्सलाम ने अता फरमाया कि हर वो बंदा जो मेरी उम्मत में मुत्तकी है वो आले मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब आप अंदाजा करें हुजूर की आल, जिसकी अजमत की शान और जिसकी अजमत का मामला और मकाम यह है कि जब तक हुजूर की आल पर दुरूद ना पड़ा जाए अल्लाह अपनी नमाज भी कबूल नहीं फरमाता। और आकलम फरमा रहे हैं मेरा हर उम्मती जो मुत्तकी है, फरमाया कुल तकीन जो भी मुत्तकी है वो आले मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये वो तकवा है, ये इतनी अजमत वाली चीज है और इतना बुलंद मकाम है। अब इस तकवा का तशरीह उलमा ने और मुफक्किरीन ने जो बयान की है वो क्या है, मैं इस पर बात करना चाहता हूँ। तीन जुमले हैं, अगर हम इसको याद रख लें पूरी जिंदगी का इहाता किए हुए हैं। जिसको ये नसीब हो जाए वो मुत्तकी हो जाता है। और वो क्या कि बयान करते हैं कि मुत्तकी वो है और तकवा वो है कि अन युताअ फला युसा। अगर तू बनना चाहता है मुत्तकी या जानना चाहता है कि मुत्तकी कौन होता है, तो मुत्तकी वो होता है जो इताअत करता है मासीयत नहीं करता, जो हर काम करने का कहा गया वो करता है और हर गुनाह को तर्क करता है, वो मुत्तकी। जिसकी जिंदगी नेक आमाल से भरी होती है, गुनाहों से बचा होता है। तो फरमाया जो हर बंदा इताअत करने वाला हो और गुनाह से बचने वाला हो वो मुत्तकी है। दूसरी निशानी बयान फरमाई और वो क्या फरमाया कि वयुस करा, और वो ऐसा होता है कि वो साहिब जिक्र होता है, वो जिक्र करने वाला होता है, गाफिल नहीं होता। फरमाया फला युनसा, वो भुलाने वाला नहीं होता, वो हमेशा अल्लाह को याद रखता है, अल्लाह को नहीं भूलता, हमेशा उसका ताल्लुक अल्लाह की बारगाह से जुड़ा रहता है, वो अल्लाह की याद से और उसके ताल्लुक से गाफिल नहीं होता। और फिर फरमाया वयुशकरा फला युकफरा, और वो शख्स होता है कि जो हमेशा शुक्र करता है, कभी नाशुक्र ही नहीं करता। तीन चीजें हैं कि जिसकी जिंदगी इताअत में गुजरी हो, नेक आमाल में गुजरी हो और गुनाहों से बचकर गुजरी हो, जो जिक्र करने वाला हो गफलत वाला ना हो, जो शुक्र करने वाला हो नाशुक्री करने वाला ना हो, तो बयान करते हैं कि वो शख्स मुत्तकी होता है। और जो मुत्तकी होता है उसे अल्लाह फरमाता है ये मेरा वली और मेरा दोस्त बन जाता है। उज़ू मौला कायनात सैयदना मौला अली मुर्तज़ा अलैहि सलाम आप बयान फरमाते हैं, आपने मुत्तकी की शान के हवाले से बयान फरमाया कि सआदतुन नास फी दुनिया अल असखिया, दुनिया में लोगों का सरदार वो होता है जो सखी होता है। हकीकत में दुनिया में सरदार वो है जिसे अल्लाह सखावत अता कर दे, जो सखी हो बखील ना हो। और फिर फरमाया वसादतुन नास फिल आखिरा, और आखिरत के दिन कौन होगा लोगों का सरदार, आखिरत के दिन जिसे लोगों का सरदार बनाया जाएगा वो कौन होगा। फरमाया अल अतकिया, हर मुत्तकी को आखिरत के दिन लोगों का सरदार बनाया जाएगा। जो तकवा वाला होगा वो लोगों का सरदार बन गया है, उसे पूरे प्रोटोकॉल के साथ आया जाएगा कि ये वो शख्स है जिसने तकवा इख्तियार किया था, ये नाफरमानी वाला नहीं था। और जब तकवा की बात करते हैं तो तकवा की अकसाम उलमा ने बयान की, मुहक्किकीन ने बयान की, मैं उसमें से सिर्फ दो चीज़ें अर्ज कर देता हूँ। वो ये है, आम बंदों के तकवा के हवाले से ये है कि वो किसी सूरत भी खुद को शिर्क की तरफ ना लेकर दें। आम बंदों का तकवा ये है कि शिर्क से हिफाजत करें अपनी। और शिर्क की अगर तशरीह में आप जाते हैं तो शिर्क की तशरीह में यहाँ तक आती है कि एक सहाबी अलैहिस्सलाम के कब्र मुबारक के पास बैठे हुए रो रहे थे और किसी ने आके सवाल किया कि आप क्यों रोते हैं, तो फरमाने लगे मुझे अपने महबूब अलैहिस्सलाम की एक हदीस याद आई। मैंने कहा क्या हदीस याद आई, उन्होंने फरमाया कि अगर कोई थोड़ा सा भी तकब्बुर करता है तो ये शिर्क करता है। शिर्क सिर्फ ये नहीं है कि हम अल्लाह का इनकार करके किसी और को बनाएंगे, अगर हम रियाकारी करते हैं तो ये भी शिर्क है, दिखलावा करते हैं तो ये भी शिर्क है, और दीन को सही अंदाज से अपनाते नहीं है तो इनकार करना भी शिर्क है, उसकी नहीं मानते तो अल्लाह को, जिसने अल्लाह की नहीं मानी वो अल्लाह को क्या मानेगा। तो फरमाया कि आम बंदे का ये तकवा ये है कि वो शिर्क ना करे, और खास बंदों का तकवा क्या है, फरमाया वो कभी गुनाह ना करे, उससे कभी गुनाह ना हो। और जब हम इस तरफ जाते हैं तकवा और अल्लाह का खौफ मन में पैदा करने का, एक वाकया मेरे ज़हन में आया कि एक दिन हुज़ूर मौला कायनात सैयदना मौला अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए सैयदना फारूक आदम रज़ी अल्लाह तआला के पास कुछ बात करने के लिए। तो जैसे ही सैयदना फारूक आदम रज़ी अल्लाह तआला बैठे हुए, चिराग जल रहा था, कुछ काम कर रहे थे लिखने लिखाने का, तो बैठे थे, तो जब मौला कायनात तशरीफ लाए तो सैयदना फारूक आदम रज़ी अल्लाह तआला ने सवाल किया कि आप कोई ज़ाती बात करने के लिए आए हैं
या कोई हुकूमती मशवरा आया और हुकूमती मैटर है जो डिस्कस करना है। तो उन्होंने कहा मैं ज़ाती बात करने के लिए आया। तो सैयदना फारूक आदम रज़ी अल्लाह तआला ने चिराग बुझा दिया, वो जो चिराग जल रहा था उसको बुझा दिया। हुज़ूर मौला कायनात अलैहि सलाम ने फरमाया कि ये मेहमान के आने पर लोग चिराग जलाते हैं यानी रोशनी करते हैं, और आपने मेरे आने पर चिराग बुझा दिया है, इसका राज क्या है? अब आप देखें हमारी जिंदगी कैसी गफलत में गुजर रही है, और जिन लोगों को अल्लाह ने अपना महबूब बनाकर उम्मत का सरदार बनाया उनकी जिंदगियां कैसी थी। तो सैयदना फारूक आदम रज़ी अल्लाह तआला फरमाने लगे कि ये बैतुल माल का पैसा है जिसका चिराग जल रहा था, अगर हमने हुकूमत का कोई मैटर डिस्कस करना होता तो इसको यूज करना जायज था, क्योंकि आप पर्सनल बात करने के लिए आए हैं तो मैं हुकूमत की चीज को आपके पर्सनल मैटर के लिए यूज नहीं कर सकता। जी है मेरा तकवा। अब आप देखिए हमारी जिंदगी कैसी गुजर रही है। इसलिए तो फरमाया कि मुत्तकी वो होता है कि वो याद रखता है, भूलता नहीं है। किस बात को? अल्लाह को, उसके सामने जाकर हाजिर होने को, उससे मुलाकात करने को, उसके सामने जाके हर बात का जवाब देने को। सारी जिंदगी काम गुजार कर आए हो, इसका पूछा जाएगा, इस बात को नहीं भूलता, वो मुत्तकी होता है। इसलिए तो हज़रत इमाम इक़बाल रहमतुल्लाहि तआला ने फरमाया कि ज़ुबान से कह भी दिया ला इलाहा तो क्या हासिल, दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं। एक जुबान से कलमा पढ़ लिया और मुसलमान बने फिरते हैं, अमल एक भी मुसलमानी वाला ना हो तो कैसे मुसलमानी है? तो फरमाया कि हकीकत में मुत्तकी वो होता है जो अल्लाह के तकवा को ऐसा अपना लेता है कि जिंदगी भर वो इस बात को नहीं भूलता कि उसने अल्लाह के हुजूर पेश होना है, उसकी मुलाकात से गाफिल नहीं होता, उसके जिक्र में। और जिक्र का मतलब जब बयान किया जाता है ना, तो जिक्र का मतलब ये नहीं होता कि इंसान तस्बीहात करता रहे, ये भी इसका मतलब है, जिक्र अस्कार करता रहे, वज़ाइफ करता रहे, अल्लाह करता रहे, इस्तिगफार करता रहे, अल्लाह के अस्माए गरामी का जिक्र करता रहे, दरूद पाक पढ़ता रहे, ये सब जिक्र में आता है। मगर जिक्र का असल माना अरबी लुगत के अंदर याद है, ये याद हो कि मैं क्या हूं और मैंने कहां जाना है, तब इंसान गाफिल नहीं होता, अपने ट्रैक से नहीं उतरता। जब इंसान ये भूल जाता है कि हकीकत क्या है और कहां जाना है तो फिर वो अपने ट्रैक से हट जाता है। तो फरमाया कि हकीकत में मुत्तकी वो है जो गाफिल नहीं होता, वो याद रखता है, अपनी हकीकत को याद रखता है, अपने सफर को याद रखता है, अपनी मंजिल को याद रखता है, मैंने कहां जाना है ये याद रखता है। जब ये बात याद रहती है तो फिर इंसान के अंदर गफलत पैदा नहीं होती, फिर इंसान गाफिल नहीं होता। तो फरमाया मुत्तकी की पहचान ये है कि वो गाफिल ना हो, वो कभी गाफिल ना हो। हुज्जतुल इस्लाम इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह तआला ने मुकाशिफतुल कुलूब के अंदर सात बातों को बयान फरमाया। अब ये सात बातें प्रैक्टिकल हैं समझने वाली, मैं इन पर इस तकवा के मज़मून को आज इंशाल्लाह मुकम्मल करूँगा। आप बयान करते हैं कि तकवा का ताल्लुक इंसान के पूरे वजूद के साथ। जब हम तकवा की बात करते हैं वो फरमाते हैं कि तकवा का ताल्लुक इंसान के सारे वजूद के साथ, जैसे आंख का तकवा है, जुबान का तकवा है, कानों का तकवा है, हाथों का तकवा है, पांव का तकवा है, दिल का तकवा है, इंसान के वजूद के एक एक हिस्से का तकवा है। और तकवा क्या है? अल्लाह की याद और उसका खौफ और उसकी बारगाह में जाकर हाजिर होकर जवाब देने का ख्याल, ये मन में पैदा हो जाए। इसका ताल्लुक इंसान के पूरे वजूद के साथ। अब आप ध्यान करते हैं कि उन सात बातों का खुलासा लिखा कि जुबान का तकवा है सबसे पहले, इस जुबान के तकवा को अपनाया जाए। अब अगर आप सिर्फ इस जुबान पर बात करें तो इस जुबान पर बात करने के लिए कई नशिस्तें थोड़ी पड़ जाएंगी। हजरत मुआज़ बिन जबल रदी अल्लाह तआला आका अलैहि सलाम ने फरमाया ऐ मुआज़ मैं तुम्हें दीन का खुलासा बताऊं, आकल सलाम का फतवा है। आपने फरमाया मुआज़ मैं तुम्हें दीन का खुलासा बताऊं, क्या है? पूरे दीन का खुलासा। अर्ज करते हैं जी हुजूर फरमाइए। आकल सलाम ने अपने दस्ते मुबारक से अपने जुबान मुबारक को पकड़ा और पकड़ कर फरमाया ये है पूरे दीन का खुलासा, ये जुबान है। पूरे दीन का खुलासा इस जुबान के अंदर। आप अंदाजा करें आका अलैहिस्सलाम ये फरमा रहे हैं, फरमाया जिसने इसको कंट्रोल कर लिया और जिसको समझ आ गई कि ये क्या है, इसको कैसे इस्तेमाल करना है, किस तरह बात करनी है, किस तरह किसी को मुखातिब करना है, किस तरह अच्छा प्यारा जुमला बोलना है,
दीन किस तरह गुफ्तगू करने का कहता है, कहां करना है कलाम, कहां नहीं करना है, किस अंदाज से करना है, जिसको ये बात समझ आ जाए फरमाया कि उसको दीन का खुलासा समझ आ गया। और एक तवील हदीस पाक है, मैं अल्लाह हम सबको इस तरह की तौफीक अदा कर दे। आकल सलाम ने फरमाया जन्नत में कुछ घर ऐसे होंगे जो बहुत ऊंचे बनाए हुए होंगे कि उनकी खूबसूरती लोग देखें, ऊंची बुलंदी पर बनाए होंगे, टॉप पर, और फरमाया वो इतने खूबसूरत होंगे उनके अंदर जो कुछ होगा बाहर से दिखाई देगा ब्यूटी उस घर की, और अंदर वाले जन्नत की खूबसूरती ऊपर से देखेंगे। यानी आकल सलाम ने उस घर की खूबसूरती की तफसील बयान फरमाया। आप किसी अच्छी चीज का सोचते हैं सुनते हैं तो ख्याल आता है ना कि कितनी खूबसूरत चीज है, तो जब सहाबे कराम मुतवज्जे हो गए और समझने लग गए कि कितने खूबसूरत घर होंगे, तो आकल सलाम ने फरमाया बताऊं वो किसको मिलेंगे, मतलब उस घर में कौन जाएगा ये बताऊं, किसको अल्लाह ये नेमत अता करेगा। अर्ज किया सहाबे कराम ने या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरूर फरमाइए, तो आकल सलाम ने फरमाया जो बोल मीठा बोलेंगे। जिनकी जुबान से बात अच्छी मीठी निकलेगी अगले का दिल तोड़ने वाली दुखाने वाली नहीं होगी, वो जब बात करेंगे प्यार से करेंगे, अदब से करेंगे, हया से करेंगे। फरमाया जो अच्छा बोल बोलेगा उस अच्छे बोल के सदके में अल्लाह वो ऊंचा मकान उसको अता करेगा। अब वो दूसरी हदीस देखें जिसको दीन का खुलासा कहा कि जुबान है जो पूरे दीन का खुलासा है, और हमारी सारी जिंदगी की लड़ाइयां इसी पर चलती हैं। उसने मुझे अच्छी तरह नहीं बुलाया तो मैं भी नहीं बुलाऊंगा, फिर इंसान बहुत आगे चला जाता है। तो फरमाया कि ये चीज जुबान, जिसको जुबान का तकवा नसीब हो जाए इसको समझने की जरूरत है। फिर उसके बाद फरमाते हैं कि इसी तरह दिल का तकवा, अभी जुबान में आप समझ गए झूठ भी है, गीबत भी है, चुगली भी है, बदगुमानी भी है, किसी के साथ बुरा बोलना भी है, गाली गलौज भी, ये सब चीजें। फिर फरमाया कि उसके बाद दिल का तकवा है, और दिल के तकवा में बड़ी खूबसूरत बात इमाम गजाली रहमतुल्लाह तआला ने फरमाई, बन जाए बड़ी खूबसूरत बात, दिल के तकवा पे बहुत बात हो सकती है, मगर उन्होंने कहा कि दिल का तकवा ये है कि दिल में किसी की अदावत ना हो, इस दिल में किसी की दुश्मनी ना हो, किसी से बोझ ना हो। आकल सलाम मजलिस में तशरीफ फरमा थे, सहाबे कराम बैठे थे, तो आकल सलाम ने फरमाया अब जो आएगा ना ये जन्नती है। एक शख्स था देहात से ज्यादा उम्र का, वो आया, लोगों को बड़ी हैरत हुई, खुदा जाने इसका क्या अमल है कि ये जन्नती है। दूसरे दिन आकल सलाम ने फिर फरमाया जो अब मस्जिद में इधर होगा वो जन्नती है। वही शख्स दोबारा आया। तीसरे दिन आकल सलाम ने फिर फरमाया जो अब मस्जिद में आएगा ये जन्नती है। वही शख्स दोबारा आया। तीन दिन ऐसा हुआ तो सहाबे कराम सोचने लगे कि इसके पास ऐसा कौन सा अमल है, हम देखें तो सही। तो एक सहाबी उसके घर तशरीफ ले गए और जाकर कहा कि मैं कुछ दिन आपके पास रहना चाहता हूँ, कुछ मेरी हाजत है। कुछ दिन कयाम किया, सुबह शाम उनकी ज़िंदगी को देखा, उनके मामूलात को देखा, नमाज पढ़ते थे, अपना काम काज करते थे, बहुत एक्स्ट्रा कोई बहुत ज़्यादा नवाफिल नहीं है, हर रोज़ रोज़ा नहीं है, हर रोज़ कोई बहुत ज़्यादा नेकियाँ नहीं है, जो फ़राइज़ हैं वो अदा करते हैं। सुकून की ज़िंदगी थी जो एक रूटीन में गुजरती है। कई दिन गुजरने के बाद उन्हें कोई ऐसा अमल नज़र नहीं आया एक्स्ट्रा जो जन्नत में ले जाने वाला हो। तो तभी उन्होंने ये बात कही कि आपका कौन सा अमल है जो आपको जन्नत में ले जा रहा है। तो फिर ये सारा वाक्या बताया कि आपके आने से पहले तीन दिन आकर सलाम ने ये फरमाया, तीन दिन फरमाया। तो मुस्कुराने लग गए और अल्लाह का शुक्र अदा किया, और अल्लाह का शुक्र अदा के कर कहने लगे अच्छा अगर राज जानना चाहते हो तो सिर्फ एक ही राज है, और वो ये है कि मेरे दिल में किसी के लिए कोई बुरा नहीं, मैंने इस दिल को हर किसी के लिए साफ रखा हुआ, इसमें किसी की बुराई नहीं आने देता। ये एक अमल है जो जन्नत में लिखा। इमाम गजाली रहमतुल्लाह तआला फरमाते हैं कि दिल का तकवा ये है कि इस दिल में किसी की अदावत ना हो। फिर फरमाते हैं कि आंखों का तकवा है कि आंखें हराम को ना देखें, आंखें उस तरफ ना जाएं जिस तरफ जाने से शरीयत ने मना किया है, कि आंखों की हिफाजत की जाए। निगाह का तकवा ये है। फिर फरमाते हैं कि एक तकवा इंसान के पेट का है, और वो ये कि इस पेट में हराम लुकमा ना जाए, इसमें हलाल जाए, ताकि अल्लाह रब्बुल इज्जत की नाफरमानी ना हो, क्योंकि पूरे जिस्म में उस ग़िज़ा पर पलना है। फिर फरमाते हैं कि इंसान के हाथ का तकवा है, और हाथ का तकवा ये है कि ये किसी पर जुल्म ना करे और हराम की तरफ ना बढ़े। फिर फरमाते हैं कि पाँव का तकवा है, और पाँव के तकवे में बड़ी खूबसूरत बात उन्होंने कही। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह तआला फरमाते हैं कि ये पाँव अल्लाह की नाफरमानी की तरफ ना चले, अल्लाह की नाफरमानी की तरफ ना चले, ये पाँव का तकवा है।
और फिर फरमाया कि पूरे वजूद का तकवा ये है कि अपने जिस्म को और अपने वजूद को अल्लाह की इबादत में मसरूफ रखो, अल्लाह की इबादत में लगा के रखो। और इस पूरे तकवा पर मैं मुकम्मल करने के लिए एक जुमला कहना चाहता हूँ, बड़ा खूबसूरत जुमला है। तकवा की तारीफात में अल्लाह वालों ने बहुत लिखा है, किताबें भरी हुई हैं, मगर इतना आसान जुमला समझने वाला खूबसूरत बात नहीं मिलेगी आप। तवज्जो से सुनने, इस पर बात को मुकम्मल करना चाह रहा हूँ। वो ये है कि तकवा के हवाले से बयान करते हैं कि किसी ने पूछा कि तकवा क्या है, तो अल्लाह वालों ने जवाब दिया कि तकवा ये है कि इंसान वहाँ से कभी गैर हाजिर ना हो जहां शरीयत उसे हाजिर देखना चाहती, कभी उस जगह से इंसान गैर हाजिर ना हो जहां शरीयत का तकाजा है कि वो हाजिर हो, और फिर फरमाया कि कभी उस जगह इंसान ना जाए और हाजिर ना हो जहां शरीयत का तकाजा है कि तू गैर हाजिर हो। मतलब ये कि सारी जिंदगी अल्लाह की ताबेदारी में, उसके दीन की और उसके अहकामात को मानने में गुजर जाए, तब ये तकवा नसीब होता है। फिर इंसान है, इससे गुनाह होता है, इससे खता होती है, मगर अच्छा आकल सलाम ने फरमाया कि अच्छा गुनाह करने वाला वो है जो तौबा कर लेता है। ऐसा नहीं है कि इंसान होगा तो गुनाह नहीं करेगा, गुनाह इंसान से ही होता है, फरिश्ते गुनाह नहीं करते, मगर उसे वो पसंद है कि जो गुनाह करके ताइब हो जाता है, पलट जाता है। जब गलती हो इंसान तौबा करके अल्लाह की तरफ रुजू कर ले, और इन अल्लाह युहिब्बुत्तवाबीन, उसने ये लिखा कि नेकों से मोहब्बत तो करता है, उसने कहा मैं तौबा करने वालों से मोहब्बत करता हूँ, क्योंकि तौबा तभी करेगा ना कि गुनाह को नफरत करेगा और मेरी याद में करेगा, तो मैं तौबा करने वालों से मोहब्बत करता हूँ। तो तकवा का तकाजा ये है कि जिंदगी अल्लाह रब्बुल इज्जत के अहकाम के मुताबिक गुजारने का इंसान इरादा भी करे और ऐसी बसर करने की इंसान कोशिश भी करे। दुआ है अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें अपने नेक बंदों के तकवा का सदका, अपनी ज़िंदगी में तकवा का नूर रोशन करने की तौफीक और शऊर अता फरमाए। वमा अलैना इल्ला अल बलाग। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।